Arun, and we are from Bhopal, and we shifted to Pune around 7-8 years ago, and we recently bought this property in Hinjewadi Phase 3, name is Apostrophe. This is our second home, so we were looking for some interior designer, so we searched for a couple of designers, so nothing was working out, but I saw some few reels of Palak, and which was very interesting, and I saw the work, which is very good. Hi guys, so क्या आप भी देखना चाहते हो कि multifunctional furniture कैसे design करते हैं और उसको और elegant, classy और minimalistic कैसे बना सकते हैं? तो ये video end तक जरूर देखना. Home tour of a very nice 2 BHK home which we have recently finished and आज हम आपको पूरा details उसका share करने वाले हैं, so stay tuned. So hi guys, this is Palak, I am an interior designer और हम पूरा interior designing service provide करते हैं, तो अगर आपको भी कोई भी space design करवाना है, you can connect with us on this WhatsApp ID or on this mail address and we can help you design your space. So let's start today's home tour. So Mr. Naveen and Mrs. Parul connected with us for their home interior requirement which is in Pune, Hinjewadi. So unka jo basic requirement tha wo bahut hi clear aur bahut hi simple tha ki palak hame ho sake utna free space chahiye aur har ek furniture ko aap aise design kijiye ki jo unke do chote bacche hai, so they always wanted ki unki age jaise jaise bade waise nahi hona chahiye ki wo furniture use na ho paaye. एंड सेकेंडली जब तक वो छोटे हैं तब तक भी ये नहीं होना चाहिए कि जैसे फॉर एग्जांपल स्टडी टेबल है तो उसकी हाइट ऐसी है कि दे आर नॉट एबल टू यूज इट एज ऑफ नाउ, राइट. एंड बीइंग अ मदर माइसेल्फ आई आल्सो अंडरस्टैंड हाउ इम्पोर्टेंट इट इज टू गिव द किड्स फ्री स्पेस एज मच एज पॉसिबल. सो ये पूरे घर का डिजाइनिंग और एग्जीक्यूशन जो है उसमें हमने ये चीज बहुत ही ज्यादा ध्यान में रखा हुआ है. Completely used by Palak, the ideas which she gave were very new, and we were quite happy with the work which she did. She is very hard working, and whenever we gave a message or the group which we had for interior, the options which she shared, she was very active there as well and always replied us. She was very open for suggestions. Talking about the process and the entire time period, so designing to exhibition tak leke, the process was very smooth. Actually, client had so much trust on us that it made the process more fun and more engaging. And the outcome, you yourself can see, it affects a lot when you have such great client. So first of all, let me show you how we have designed this entrance in the 3D, and this is how we have designed it in actual. As you can see, यहाँ पे we have a very nice and lengthy passage, but at the same time उसका जो width है वो proportionately थोड़ा सा छोटा था. So what we wanted कि आप जैसे ही enter होते हो, the house should look very vibrant and nice. तो इसके लिए हमने mirror का use किया हुआ है. So as you can see, we have applied a nice designer mirror on the wall. नीचे हमने एक बहुत ही प्यारा सा console unit design किया हुआ है, which has the mark. So as you can see, this very comfortable sofa which we have designed, that is a sofa cum bed which also has a nice storage inside. जो accent wall है sofa के back का, उसको हमने wallpaper दिया हुआ है with a very nice golden and silver tint inside, और उसके ऊपर motif का design लिया हुआ है, because हमें जो sofa का color combination है वो थोड़ा सा vibrant and loud लिया हुआ है. To balance it out, पीछे का जो color है वो हमें subtle लेना था. So, पूरे एरिया में दिस इज द थिंग जहाँ पे हमने हाईलाइटर कलर यूज किया हुआ है, एंड देन टीवी यूनिट ले लो या सोफा बैक वॉल ले लो, उसको हमने बैलेंस किया हुआ है. नाउ दिस इज अबाउट द लिविंग एरिया टीवी यूनिट एंड दिस इज द एक्चुअल आउटकम. सो यहाँ पे जो आपका लिविंग स्पेस है उसमें आप जैसे वीडियो में भी देख पा रहे हो कि 80% फ्लोर स्पेस इज फ्री.
सो सबसे पहले जो क्लाइंट का भी रिक्वायरमेंट था कि कुछ भी चीजें हैवी नहीं करना है, एज मच एज पॉसिबल फ्री स्पेस देना है एंड इट हैज टू बी वेरी इजी सर्कुलेशन. सो यहाँ पे हमने जो टीवी यूनिट भी लिया हुआ है वो पूरा हमने एक्सेंट वॉल लिया हुआ है. सो एज यू कैन सी वी हैव अ नाइस पैनलिंग एंड साइड में हमने लूअर्स लिए हुए हैं. नीचे वी हैव अ स्टोरेज. हर एक फर्नीचर जो यहाँ पे आप देख रहे हो इट इज चाइल्ड फ्रेंडली ऑल्सो. सो देर आर नो शार्प एजेस एंड एट द सेम टाइम स्टोरेज भी काफी अच्छे से हमें चाहिए था. सो टीवी के बाजू में हमने दो वर्टिकल यूनिट्स दिए हुए हैं जिसमें से एक ओपन लिया हुआ है, उसमें वी हैव प्रोवाइडेड दिस नाइस कंसेल लाइट एंड दूसरा जो है उसमें हमने फ्लूटेड ग्लास लिया हुआ है विच लुक्स वेरी एलिगेंट एंड द मटेरियल. The work she did then is very good. After service is also very good, like anything, because furniture ban jata hai, uska jab use karte hai, to actual problems aate hai. So the team is always ready to provide any kind of little work or something. So that is also good. And the wallpaper tapes and the curtain colors and all also she suggested. So that is also good. And yeah, if anything is required, so we'll be happy to work. Have this puja unit on the other side. This is how we have designed the puja unit and this is the actual outcome. बहुत ही सिंपल एंड एलिगेंट पूजा यूनिट हमें डिजाइन करना था एंड हमें उसको ओपन रखना था. एज यू कैन सी इट लुक्स वेरी एलिगेंट. पीछे हमने डिजाइन दिया हुआ है इन द एक्रेलिक एंड देन वी हैव दिस ट्रे विथ सम ड्रॉवर्स एंड स्टोरेज. और साइड का जो पोर्शन है हमें वो पैक नहीं करना था बिकॉज इवन वंस यू एंटर यू कैन सी द पूजा एंड वहां पे हमने डेकोरेटिव बेल से डिजाइन किया हुआ है. सो दिस इज अबाउट द लिविंग एरिया. जो सीलिंग है उसमें हमने 3-in-1 लाइट दिया हुआ है. सो दिस इज अबाउट द लिविंग एरिया. नाउ लेट मी शो यू द बेस्ट एरिया ऑफ दिस हाउस विच इज द किड्स बेडरूम. सो नाउ लेट मी फर्स्ट शो यू कि हाउ वी हैव डिजाइन दिस किड्स बेडरूम इन 3D. सो दिस इज द बेड साइड एंड दिस इज द फाइनल आउटकम आफ्टर द एग्जीक्यूशन. लेट मी शो यू द स्टडी वॉल. दिस इज 3D एंड दिस इज द फाइनल आउटकम. So as you can see, 99% it is exactly same. और हमारे सारे डिजाइन में ऐसा ही होता है. So that client have that trust कि जो भी हमने 3D design दिखाया हुआ है, actual outcome is going to be the same and they can be rest assured about that. Many people and colleagues they are contacting us also like who did this amazing work. Even from US, one of our relative about that. So that is really good. So the work speaks for itself. Yeah. So you need not, even if you don't talk about it, people ask for it. That who has done it and how was your experience? Even the time frame which we gave was very less. After that, we gave her a short insight of her requirements. We wanted a very simple, elegant and neat and clean interior. We didn't want any vibrant or chaotic colors, combinations, the work which was there. We wanted the shades to be very neutral and we wanted a lot of free space since we have two kids at home. And our requirements were very typical regarding the kids because the room was small and our requirements were huge. So she handled it very well and there we have opted for a bunk bed and which our kid enjoys a lot. Most of the time she's there busy with her toys and which is actually very useful for us also because when we have any guests in our house so we can accommodate them there as well. And the room is utilized in such a way that whenever required that bed can be converted into a queen bed, so and whenever required it can be merged into a single one, so kids have ample lot of space there. And even in the hall also we wanted the same sofa. So that is why the sofa cum bed was made.
And similarly, in our master bedroom also, we wanted that majority of the space should be utilized when we have guests, so that they have ample lot of room for sleeping as well. And whenever required, we can just close the काम पहले देखा हुआ है. यू नो हाउ अमेजिंगली आई एम फॉन्ड ऑफ डिजाइनिंग किड्स रूम स्पेस, बिकॉज वहां पे क्या हो जाता है, वी गेट सो मच प्लेफुलनेस और बहुत फ्रीडम मिलती है. एंड आई जस्ट लव टू अंडरस्टैंड जो बच्चे वहां पे रहने वाले हैं, उनका थिंकिंग, उनका लाइफस्टाइल, हाउ क्यूरियस दे आर, एंड देन डिजाइनिंग दैट स्पेस. सो ये जो रूम है पर्टिकुलरली, दे हैव टू किड्स, सो वन इज 5 ईयर ओल्ड एंड वन इज 5 मंथ ओल्ड. उसके हिसाब से हमने ये पूरा डिजाइन करना था. सो डेफिनेटली यहाँ पे जो थीम, एज यू कैन सी, हमने यूनिकॉर्न थीम को कंबाइन करने का थोड़ा ट्राई किया हुआ है, बट एट द सेम टाइम हमने रूम ऐसे कलर कॉम्बिनेशन का भी नहीं बनाया हुआ है कि आगे जाके वंस दे ग्रो अप उनको ऐसा लगे कि नहीं, नाउ आई एम नॉट liking this kiddish look or kiddish color, right? So we have taken a combination of pastel green and pastel pink over here. यहाँ पे सबसे पहले हमने bunk bed किया हुआ है. Now when we design the bunk bed, एक limitation आ जाती है कि बच्चे ही सो सकते हैं, तो वो नहीं चाहिए. Because as I mentioned earlier, ये जो room है, ये जो घर है, वो पूरा हमने multifunctional तरीके से सोच के design किया हुआ है. पे जो lower bed है, उसको हमने convertible bed कर दिया है. सो दैट अगर कोई बड़े को भी सोना है या 3 लोगों को भी सोना है, दे कैन इजीली कंफर्टेबली स्लीप, बट एट द सेम टाइम पूरे रूम में कहीं पे भी कॉम्प्रोमाइज नहीं किया है. वो चीज है स्टोरेज, बिकॉज दैट इज मस्ट. तो वहां पे हमने नीचे स्टोरेज भी दे दिया है, एज यू कैन सी ओवर हियर. ऊपर का जो बेड है वो भी हमने काफी कंफर्टेबल रहे उसके लिए 3.5 फीट का किया हुआ है. क्योंकि क्या हो जाता है, बच्चे जब छोटे होते हैं, कई बार इफ दे आर नॉट वेल और दे वांट टू गेट अ कंपनी, या उनके फ्रेंड्स को या कजिन को बुलाना है, साथ में सोना है, सो यू शुड हैव दैट स्पेस. बट एट द सेम टाइम अगर, जैसे आपने कई कंसेप्ट देखे होंगे जिसमें ऊपर बंक बेड होता है और नीचे का बेड जो होता है वो फुल बेड होता है, बट इट इज नॉट कन्वर्टेबल, तो उसमें क्या हो जाता है कि आपकी फ्लोर स्पेस वेस्ट हो जाती है, देन यू कैन हार्डली हैव द वॉकिंग स्पेस इन द रूम. बट यहाँ पे जैसे आप देख सकते हो, वी हैव सच अ गुड फ्री स्पेस ऑन द फ्लोर कि बच्चों को नीचे बैठ के प्रोजेक्ट भी करना है या नीचे खेलना भी है, या यू ऑल्सो वॉन्ट टू पुट वन एक्स्ट्रा मैट्रेस, यू हैव दैट फ्रीडम. देन वी हैव प्रोवाइडेड प्लेंटी ऑफ स्टोरेज ऑन द स्टेयर ऑल्सो, तो उनको जो ऊपर बंक बेड में चढ़ने का रास्ता है वहां पे नीचे हमने पूरा स्टोरेज दे दिया है. जब भी किड्स बेडरूम हम डिजाइन करते हैं, वी मेक श्योर कि जितनी चीजें हैं वो बच्चों से खुद यूज हो पाए. जैसे कि यहाँ का स्टोरेज जो है, अगर बच्चे खुद यूज नहीं करेंगे तो व्हाट इज द पॉइंट, राइट? तो फिर बड़ों का एक्स्ट्रा स्टोरेज ही हो जाता है. सो वी नेवर वांट दैट. तो जैसे आप इजीली देख सकते हो कि जो स्टेयरकेस है उसके ड्रॉवर्स, दे कैन ऑल्सो ओपन, दे कैन कीप देयर स्टफ, एंड इट इज वेरी चाइल्ड प्रूफ. व्हेन आई यूज द वर्ड चाइल्ड प्रूफ, दैट मीन्स कि कोई भी एज शार्प नहीं है वहां पे. खास करके कभी भी आप स्टेयरकेस बनाओ ऐसे बंक बेड पे, तो आपको हैंडल्स नहीं देना है, बिकॉज वो चढ़ते टाइम लगते हैं. बहुत सारी डिजाइन में हैंडल होते हैं, प्लीज अवॉइड दैट. तो यहाँ से ऊपर जाके देन वी हैव अ सेफ्टी कंसर्न. तो हमने पूरा एसेस का ग्रिल कर दिया है विद पाउडर कोटेड, बिकॉज बच्चों पकड़ के उसको शेक भी करते हैं, राइट? एंड वी वांट टू अवॉइड दैट कि वो कभी भी कोई भी इंजरी हो पाए. तो हमने पूरा फ्लोर से सीलिंग तक का एसेस का पाउडर कोटिंग सेफ्टी ग्रिल ले लिया है, सो दैट उसके ऊपर अगर वो हैंग भी कर रहे या पकड़ के नीचे स्लाइड भी कर रहे हैं तो भी पेरेंट्स को कभी टेंशन नहीं रहना चाहिए. सो इट इज दैट. सेकेंडली हमने ये भी ध्यान में रखा है कि उसके जो गैप्स होते हैं, दैट हैज टू बी लाइक दैट, कि उनका फेस कभी अंदर स्टक ना हो जाए, बिकॉज इट्स लाइक अ बालकनी फॉर देम. ऊपर से वो लोग फेस बाहर निकाल के नीचे भी देख सकते हैं, राइट? सो मेनी इंसिडेंट्स की उसमें बच्चों के गले फंस गए या वो कुछ हो जाता है, इंजरी हो जाती है. सो वी हैव ऑल्सो ट्राइड एंड अवॉइड दैट. तो हमने प्रॉपरली अर्गोनॉमिकली स्पेस डिजाइन किया हुआ है. देर आर नो शार्प एजेस, एंड देन ऑफकोर्स दे लव यूनिकॉर्न. तो ऊपर हमने यूनिकॉर्न का नियर लाइट दिया हुआ है. Now, second and most important requirement is wardrobe. So, यहाँ का हमने पूरा planning ऐसे किया हुआ है कि आपको major 70% floor space दिखे, because उसकी वजह से क्या हो जाता है कि you also get that idea कि room काफी बड़ा है. Wardrobe में we wanted to give this nice curve design and color combination के साथ भी play करना था. So, we have this white, pastel pink and pastel green.
एंड देन इट्स अ स्लाइडिंग वार्डरोब. अंदर जैसे आप देख सकते हो वी हैव डिजाइन द वार्डरोब एज पर द क्लाइंट्स नीड एंड इट इज वेरी वेल ऑर्गेनाइज्ड बिकॉज ऑफ उनकी जो पर्सनल रिक्वायरमेंट हमें मिली थी वी हैव डिजाइन इट लाइकवाइज. नाउ कमिंग टू द मेन पार्ट दैट इज द स्टडी टेबल. इसको भी हमने मल्टी फंक्शनल स्टडी टेबल बनाया हुआ है. सो अगर आपका बच्चा छोटा है एंड यू ऑल्सो वॉन्ट टू यूज इट या इवेंचुअली अगर आप घर में कोई भी डिजाइनिंग कर रहे हो तो डेफिनेटली आप 10 साल तक वो चेंज नहीं करने वाले हो तो बच्चे की हाइट के हिसाब से दिस स्टडी टेबल कैन गेट एडजस्टेड एंड इट इज वेरी इजी ऑल्सो. तो आपको भी अभी यूज करना है तो भी कर सकते हैं एंड किड्स कैन ऑल्सो यूज इट एंड दैट्स वाई वी हैव गिवन अ नाइस लेंथ टू द स्टडी टेबल. उसके एडजॉइनिंग हमने एक वर्टिकल ओपन बुकशेल्फ दिया हुआ है एंड दे कैन ऑल्सो अरेंज इट एज अ टॉल स्टोरेज और बुकशेल्फ. और जो पीछे की वॉल है उसको हमने हाईलाइटर वॉल बनाया हुआ है विच हैज दिस वेरी ब्यूटीफुल यूनिकॉर्न gave a message or the group which we had for interior, the options which she shared, she was very active there as well and always replied us. She was very open for suggestions and very actively she replied, responded, and her team is also very active and very very hardworking team, and the finishing the work which her team has done is very very commendable. And even not even ask, but whenever we show the work to our family or whenever the guests come, they are also surprised with the amazing finishing which they have done. And also the house, the vibrancy of the house is very good. And we didn't want like things to become more clumsy, and our budget was also very stringent. So we initially only we gave Balak the idea that okay, we are quite stringent and we don't want a lot to be done in our home. We wanted our house to be very neat, clean, and at the same time it should look, it should cater to our needs. Yes. So everything was covered and it was really very good, and we are very happy to have her as our interior. And still when we feel that okay, there's something wrong or some little minor changes or some minor things happen at home, her team is always at our doorstep to help us, and which is like you won't get anywhere. So that is also a So this is about the kids' bedroom. Now let me show you the master bedroom. Now this is about the master bedroom. First of all, let me show you how we have designed this master bedroom in the 3D and how is the final outcome. So ye sara jo 3D images aur actual execution dekh rahe ho, as you can see it is exactly the same. So now let's start how we have designed this bedroom. So client ka jo sabse pehle requirement tha about this master bedroom, so they have two kids and definitely they are quite young. So, हमेशा पेरेंट्स को ये चाहिए होता है कि बच्चे कभी हमारे साथ भी अगर सोना चाहे तो वी शुड मैनेज दैट. एट द सेम टाइम हमें फ्री स्पेस भी चाहिए. सो नाउ अभी के टाइम पे सबको मोस्टली वर्क फ्रॉम होम भी रहता है, सो एवरीबडी वॉन्ट्स अ वर्किंग डेस्क. सो ये पूरे रूम में भी हमने बहुत ज्यादा मल्टी फंक्शनल फर्नीचर डिजाइन किए हुए हैं. सो सबसे पहले आता है अपना मेन एलिमेंट विच इज अवर बेड. सो सब किंग साइज बेड है. अभी उसमें हमने क्या किया है, उसमें हमने स्टोरेज तो देना ही था बट एट द सेम टाइम हमने एक बेबी बेड भी बनाया हुआ है एज यू कैन सी. सो यू कैन जस्ट सिंपली पुल आउट दिस बेबी बेड एंड ऑन टॉप ऑफ एवरीथिंग स्टोरेज भी उसमें अकोमोडेट किया हुआ है. सो दिस इज द स्ट्रक्चर एज यू कैन सी इन द मेकिंग वीडियो ऑल्सो. यहाँ पे स्टोरेज भी भरपूर है एंड इट इज वेरी कम्फर्टेबल फॉर एनीबडी टू यूज इट डेली. उसके बाद जो मेन चीज होती है वो होती है एक्सटेंड वॉल जो हेडबोर्ड के पीछे है. As you can see over here, हमने बहुत न्यूट्रल जापानी थीम लिया हुआ है यहाँ पे, बट एक हाईलाइटर कलर डेफिनेटली वॉज नीडेड जो कि हमने कुशन में लिया हुआ है, हेडबोर्ड में लिया हुआ है. एंड देन पीछे हमने बहुत ही माइल्ड डिजाइन वाला एक वॉल पेपर लिया है. एंड टू ब्रेक द सिमेट्री वी हैव दिस वर्टिकल लूअर्स ऑन द हेडबोर्ड साइड वॉल.
Now about the wardrobe, हमने पूरा contemporary finish किया हुआ है इसको. It is a sliding wardrobe. नीचे हमने थोड़ा सा texture के साथ play करने के लिए we have given a fluted shape. ऊपर हमने high gloss laminate लिया हुआ है with the console handle and on the side. So now once you enter, सबसे पहले what you can see is the mirror. So उससे क्या हो जाता है, एक तो space आपको बहुत बड़ी दिखती है and it gives you a very nice look and feel also and it is also space saving thing because एंटर होते ही आपको मिरर दिख रहा है और वॉशरूम के नेक्स्ट में भी आपका मिरर हो जाता है एंड देन इट आल्सो हैज अ नाइस एम्पल अमाउंट ऑफ स्टोरेज इनसाइड. वार्डरोब के अंदर हमने क्लाइंट के हिसाब से डिजाइन किया हुआ है एंड देन ऑन द टॉप वी हैव दिस नाइस हाइड्रोलिक लॉक. कमिंग टू द अदर एलिमेंट विच इज द वर्किंग डेस्क, यहाँ पे हमें वर्किंग डेस्क तो चाहिए ही था बट मल्टीफंक्शनल चाहिए था. सो अगर आपको सिर्फ लैपटॉप लेके काम करना है तो भी आप कर पाओ विद स्टोरेज एंड व्हेन यू वांट अ प्रॉपर लेज टू वर्क ऑन यू कैन ओपन दिस स्टोरेज. सो व्हेन यू एक्चुअली सी दिस स्टोरेज फर्स्ट टाइम आपको समझ नहीं आएगा कि इसमें मल्टीफंक्शनल यूजेज भी पॉसिबल है बट हियर वी हैव डन दैट. सो यू कैन जस्ट सिंपली ओपन द फर्स्ट फ्लैप, गेट द ट्रे आउट. नाउ यहाँ पे भी अगर आपको उतने में ही आपका काम हो जा रहा है यू कैन जस्ट डू दैट. अदरवाइज इफ यू वॉन्ट अ बिगर ledge, you can just flip another surface on the side and you get a very nice and comfortable working desk. The best part about this working desk is it is very easily movable. तो अगर कल जाके आपको ये दूसरे रूम में भी लेके जाना है या यहाँ से आपको बालकनी में भी लेके जाना है, you can easily move it. So this is how we have designed this master bedroom. और सीलिंग में एज यू कैन सी वी हैव गिवन वन नाइस हैंगिंग लाइट, 3-in-1 लाइट्स टू जस्ट कॉम्प्लीमेंट द एंटायर स्पेस. एट द सेम टाइम इट हैज टू बी फंक्शनल आल्सो. दिस इज अबाउट द मास्टर बेडरूम. नाउ लेट मी शो यू हाउ वी हैव डिजाइन द किचन एंड द ड्राई बालकनी. सो अबाउट द किचन, पर्टिकुलरली ये प्रॉपर्टी के लिए सेमी फर्निश्ड किचन ऑलरेडी बिल्डर ने दिया हुआ था. तो हमें क्लाइंट के साथ रिक्वायरमेंट जब डिस्कस किया था तो उनकी जो एक्स्ट्रा नीड्स थी उसके लिए हमने डिजाइन करना था. सो वी हैव प्रोवाइडेड the design जो ऑलरेडी उनका जो फर्नीचर था उसके साथ मैच हो जाए एंड इट लुक्स नाइस एंड ज्यादा हैवी नहीं लगे. तो हमने उनको एक्स्ट्रा स्टोरेज यहाँ पे प्रोवाइड किया हुआ है एज यू कैन सी एंड देन वी हैव ऑल्सो प्रोवाइडेड सम ओपन शेल्फ टू गो विद द एंटायर थीम. एंड अबाउट द ड्राई बालकनी, जो ड्राई बालकनी है वो एक सेपरेट स्पेस यहाँ पे था. सो हमें स्टोरेज भी चाहिए था बट एट द सेम टाइम वो ऐसे चाहिए था कि वो ज्यादा मेंटेन नहीं करना पड़े और वो तभी पॉसिबल होता है जब उसको आप बंद स्टोरेज प्रोवाइड करो. सो यहाँ पे वी हैव to ship very early and almost I think she hardly took 2 to 3 months to complete the entire project, which is really commendable. And like personally and professionally, like she was very good because at the time we were like doing some tough times, so that time she took care very well. So thank you work. So guys, I hope you like this video and if you like our work, please like, share and subscribe to our YouTube channel. Press this bell icon to get all the notifications and if you want to see how we work and daily aapko inputs chahiye interior designing ke related, you can also follow us on our Instagram channel, that is Palaksha Interiors. We will put the link in the description box. Aur agar aapko bhi koi bhi requirement hai regarding the interior designing, you can definitely connect with us. We work all over India and also outside India. So stay tuned, stay happy. Thank you so much.